आपने नोटिस किया होगा कि ऐसा मैसेज आपके मोबाइल पे आ रहा होगा और बीप की आवाज़ भी आ रही होगी। टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, ये कोई स्कैम नहीं है। ये गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियली सबके मोबाइल पे आ रहा है और ये एक तरह का टेस्ट है उन इमरजेंसी सिचुएशंस के लिए जब नेशनल डिजास्टर होती है, जैसे कि भूकंप। इस अलर्ट से आपको पता चल जाएगा कि कुछ होने वाला है और आप सही समय पे सही प्रिकॉशंस ले पाओगे। तो फिलहाल के लिए ये बस एक टेस्ट अलर्ट था ऑफिशियली गवर्नमेंट की तरफ से।